छोड़े हैं असम के मुख्यमंत्री को लेकर। अब शुरू कीजिए, हमारे असम के प्रभारी मेरे बगल में बैठे हुए हैं। ये सब वॉशिंग मशीन के लाभार्थी हैं। ये सब वॉशिंग मशीन के लाभार्थी हैं। ये सब वॉशिंग मशीन के लाभार्थी। सर सिंधिया जी भी वॉशिंग मशीन के लाभार्थी है क्या, ये पूछ रहे हैं? सभी को वॉशिंग मशीन की जरूरत है। कुछ लोगों को छोटे साइज, कुछ लोगों को मीडियम साइज, कुछ लोगों को जायंट साइज, बड़े बड़े साइज। अरे सवाल आपका क्या सवाल था?